अभी के सीज़न में बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम लगा ही रहता है, तो आपको एक नुस्खा बताती हूँ जिससे क्या होगा, जिससे उनको आप बहुत हद तक ठीक कर सकते हो। बहुत ही आजमाया हुआ नुस्खा है ये। अजवाइन आपको लेना है, अजवाइन को तवे पे गरम कीजिए और उसमें गार्लिक ऐड कर दीजिए। इन सबको आपको अच्छे से रोस्ट करना है। आप देख सकते हो ये थोड़ी देर में चटकने लगेगा। इससे क्या होगा, इससे आपके बच्चों को ना बहुत आराम मिलता है खांसी में, कफ में, जो बच्चों को जम जाता है थ्रोट के अंदर। तो इस तरीके से जब ये देख सकते हो, इस तरीके से कलर ये चेंज हो जाएगा, देखो समथिंग लाइक दैट। जब इस तरीके से चटक गया, हो गया, गैस को बंद कीजिए, एक कॉटन का कपड़ा लीजिए, उसके अंदर इसको डालिए और आप इसको पोटली बना लीजिए। और इस पोटली को आप क्या करना है, अपने बच्चों की सिकाई करना है पूरे बॉडी पे, है ना, पूरा चेस्ट से लेके पीठ, है ना, सब कुछ करो और देखो बहुत अच्छा नुस्खा है। एक बार ट्राई